डॉक्टर एक्चुअली मुझे मेडिकेशन एंड ऑल दैट मतलब पसंद नहीं तो बिना मेडिकेशन रे किछि सजेस्ट करि परिबे मैम एक्चुअली आमर जो ये ट्रीटमेंट जोटा करा फिजियोथेरापी एंड कायरोप्रैक्टी जोटा कि बिना मेडिसिन बिना सर्जरी ठीक हुई गोड़ सीधा कर दियंतु डीप ब्रीथ छोड़ते पेट मारी सो जाना बहुत बेटर लागुचे आई फील सो गुड ओके थैंक यू आपन जो पोस्चर पे जो एक्सरसाइज मैम सिखाई सेटा टिके करिवे आज्ञा और जो माने हमर देखुचंद वीडियो जो माने कि डरुचंद कायरोप्रैक्टिक खेले काले कोई जो भाभी की डरी की बहुत कटकाट जो साउंड हो जे डरी जाउचंद माने किछि भी आपन पेनफुल कोन नहीं सजेस्ट करिए मैम टोटली पेनफुल नहीं बहुत ही रिलैक्सिंग लागुचे मु भी बहुत नर्वस थिले बट आई एम फीलिंग सो गुड यू मस्ट ट्राई फॉर वंस